नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा चौथी में इंग्लिश विषय में लेसन पढ़ेंगे जिसका नाम है हाउ बर्ड्स फ्लाई। हाउ मतलब कैसे, बर्ड्स मतलब पक्षी, फ्लाई मतलब उड़ना, कि पक्षी कैसे उड़ते हैं। लिसन केयरफुल्ली एंड रीड विद मी। ध्यान से सुनो। लिसन मतलब ध्यान, लिसन मतलब सुनो, केयरफुल्ली मतलब ध्यानपूर्वक, एंड रीड विद मी और मेरे साथ पढ़ो। तो देखिए यहाँ पर एक पक्षी है, कौन है? बर्ड्स है। और बर्ड्स कैसे उड़ते हैं इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। हाउ डू बर्ड्स फ्लाई? सिंपल, यू विल से बर्ड्स फ्लाई यूजिंग देयर विंग्स। ट्रू, बट हैविंग विंग्स इज नॉट enough. There are many other things that help birds to fly. तो यहाँ पे इसका अर्थ क्या हुआ? हाउ डू बर्ड्स फ्लाई, पक्षी कैसे उड़ते हैं। सिंपल, साधारण तौर पे हम क्या कहेंगे? यू विल से, आप कहेंगे बर्ड्स फ्लाई यूजिंग दियर विंग्स। बर्ड्स जो है अपने पंखों का इस्तेमाल करके उड़ते हैं। विंग्स मतलब क्या हुआ बच्चों? पंख। ट्रू, सच में, सत्य है। बट हैविंग विंग्स इज नॉट एनफ, लेकिन पंख ही काफ़ी नहीं है। एनफ मतलब काफ़ी, तो पंखों का होना ही काफ़ी नहीं है। देयर आर मेनी अदर थिंग्स, उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। दैट हेल्प बर्ड्स टू फ्लाई, जो पक्षियों को उड़ने में मदद करती हैं। बर्ड्स हैव ए वेरी लाइट बॉडी, जो पक्षी होते हैं उनका शरीर बॉडी कैसे होता है? हल्का होता है। लाइट मतलब हल्का। देयर बोन्स आर वेरी स्ट्रॉन्ग बट हॉलो। देयर बोन्स, उनके जो बोन्स होते हैं, हड्डी होती जो है वो मजबूत होती है और खोखला होता है। देयर फीदर्स हैव स्पेशल शेप्स, उनके जो फीदर्स होते हैं, पंख होते हैं कि स्पेशल शेप में होता है, आकार में होता है। द फीदर्स आर अरेंज्ड इन ए स्पेशल वे इन द विंग्स, जो फीदर्स है, पंख है, वो एक अरेंज्ड, एक स्पेशल वे में, तरीके से उनके पंख क्या होते हैं? बने होते हैं। द विंग्स हैव पावरफुल मसल्स, और जो पंख होते हैं उसको पावरफुल मसल्स होते हैं, मांसपेशी होती हैं। बर्ड्स कैन मूव दियर विंग्स, बर्ड्स जो है अपने पंखों को मूव कर सकते हैं इजिली इन डिफरेंट वे, आसान तरीके से वो इधर उधर कर सकते हैं। दे फ्लैप, वे फड़फड़ाते हैं। दे फ्लटर, वे आसमान में बहते हैं। दे सोर हाई इनटू द एयर, वो आसमान में एकदम ऊंचाई तक, खट्टा ऊंचा उड़ते हैं। सोर मतलब खट्टा, हाई मतलब ऊंचा, इनटू द एयर हवा में वो उड़ते हैं। दे ग्लाइड इन द स्काई, दे ग्लाइड मतलब फिसलन, इन द स्काई वो आसमान में फिसलते हैं। दे कैन टर्न, वो टर्न होते हैं, मुड़ते हैं। दिस वे और दैट वे, इस तरीके से या उस तरीके से। एज दे फ्लाई, इस तरीके से और उस तरीके से वे उड़ते हैं। दे कैन सी थिंग्स फ्रॉम फार अवे, वो जो चीज़ों को है वो बहुत ही दूर से देख सकते हैं। दे कैन लैंड इजली एंड सेफली, वो लैंड कर सकते हैं, उतर सकते हैं इजली, आसान तरीके से, और सेफली, सुरक्षित तरीके से। बर्ड्स कैन राइड, बर्ड्स जो है पक्षी जो है सवारी कर सकते हैं। द विंड, हवा में, और एयर करंट अथवा हवा की धारा में। एयर करंट्स मतलब क्या हुआ? हवा की धारा में। एंड ट्रेवल लॉन्ग डिस्टेंसेस, और लंबी दूरी की यात्रा करते हैं। ट्रेवल मतलब यात्रा, लॉन्ग मतलब लंबी, डिस्टेंसेस मतलब दूरी, तो लंबी दूरी की यात्रा करते हैं। कैन यू थिंक, आप सोच सकते हैं कि पक्षी और कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल करके उड़ते हैं। फाइंड आउट हाउ दे फ्लाई, आप इसको पता करिए और कॉपी में लिखिए। तो बच्चों, आज हमने देखा इस लेसन में कि बर्ड्स कैसे उड़ते हैं। धन्यवाद।